أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الخلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم محترم حضرات میری آواز سننے والی ماں اور بہنوں سورۃ التوبہ آیت نمبر 10 ہم نے پڑھا ہے اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے مہاجرین اور انصار اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کی تعریف کی ہے آیت کا ترجمہ پہلے ہم سن لیتے ہیں والسابقون الاولون اسلام کی طرف پہلے پہل سبقت کرنے والے مکے کے اس زمانے میں جب اسلام کا نام لینا مشکل تھا اس وقت جو لوگ مسلمان ہوئے اسی طرح انصار جنہوں نے مسلمانوں کی مہاجرین کی مدد کی اور اسی طرح وہ لوگ جو نیکی کے ساتھ ان کی پیروی کی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے وعد لہم جنات اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں خالدین فیہا ابدا اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے ذالک الفوز العظیم یہ بہت بڑی کامیابی ہے یہ اس آیت کا ترجمہ ہے جیسے آپ کو عنوان سے پتہ لگ گیا ہوگا کہ کس عنوان پر ہم بات کرنے والے ہیں کون سی چیز ہمارے ساتھ ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلق سے کچھ باتیں ہیں کیوں یہ ٹاپک یہ موضوع ہم نے منتخب کیا ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ان کی سیرت آپ کی زندگی ایسی چیز ہے جسے پڑھنے سے آپ کے طبیعتوں میں گرمی آتی ہے کیا آتی ہے گرمی آتی ہے پہلے سے تو گرم ہے لیکن وہ گرمی نہیں ہے ایمانی گرمی آتی ہے ایمانی جوش آتا ہے آپ عمر فاروق کی سیرت کو پڑھیں گے ان کی جو آئیڈیالوجی تھی ان کی جو سوچ تھی ان کی جو قائدانہ صلاحیتیں تھیں ایمان کے لیے اور اسلام کے لیے ان کی جو خیر خواہی تھی اسے آپ سنیں گے تو یقیناً آپ کے اندر ایک طرح کا جوش ایک طرح کا حوصلہ پیدا ہو تو کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے تو عمر بن خطاب ان کا نام عمر تھا ان کے ابا کا نام خطاب صرف عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سنانا مقصد نہیں ہے کچھ باتیں آپ سنیں گے جس کو آپ نوٹ کریں آپ کی کنیت ابو حفص تھی ابو حفص جسے کہتے ہیں ابو بچے کے نام سے پکارتے ہیں تو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جن کے بارے میں ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں وَكَانَ مُتَوَاضِعًا فِي اللَّهِ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے دین کے بارے میں آپ بڑے تواضع کرنے والے تھے بڑے تواضع پسند تھے خَشِنَ الْمَطْعَم رُکھا سوکھا کھاتے تھے زیادہ کھانے میں ایسے ہی آدمی کو ہونا چاہیے جہاں جو ملے کھا لے تھوڑے لوگ رہتے ہیں نہیں میں اسی ہوٹل کی چائے پیوں گا وہاں نہیں جاؤں گا وہی کھانا کھاؤں گا
जैसे ये शाह साहब हैं, ये शाह साहब के नस्ल से हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप जहाँ पाकी सफाई है, जो भी मिला अल्लाह के नाम पर आप क्या करें, खा लें। शदीदन फी ज़ातिल्लाह, लेकिन आप अल्लाह ताला के दीन में बड़े सख्त थे, उसे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होते थे दीन के मामले में। तो उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम लाने से पहले बड़े मुसलमानों को बड़ी तकलीफ़ देते थे। आपने सुना होगा कि ज़ुनैरा और बहुत सारे ऐसे सहाबा थे जिनको उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ख़ुद मारते थे, और जब थक जाते तो कहते हैं कि थोड़ा दम ले लूँ फिर मारूँगा, इतना मुसलमानों के साथ सख्त है। लेकिन अल्लाह ताला ने इस्लाम की तौफीक दे दी। कैसे मुसलमान हुए, तो सीरत निगारों ने मुख्तलिफ वाक़ियात नकल किए हैं। जैसे रिवायतों में आता है कि उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम लाने से पहले, जैसे कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़त्ल करने के लिए एक बार चले कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को क़त्ल कर दें, तो लोगों ने पूछा कि उमर कहाँ जा रहे हैं, बोला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़त्ल करने के लिए जा रहा हूँ। बोला कि अजी जाओ, पहले अपने बहन और बहनवी की खबर लो, वो लोग दोनों मुसलमान हो गए हैं। तो जैसे वहाँ पहुँचे तो वो ज़माने में क्या होता था, नए इस्लाम लाने वालों को तालीम दी जाती थी। आज क्या होता है, लोग इस्लाम में आते हैं, आने के बाद हम उनके साथ क्या करते हैं, कुछ फ़ोटोज़ ले लेते हैं और बोलते हैं कि मेरी वजह से लोग जो अल्लाह के वास्ते करते हैं वो तो ये सारे काम नहीं करते हैं, लेकिन जो लोग रियाकारी के लिए करेंगे, हमारा तो ये फ़र्ज़ होना चाहिए कि हम उनको दीन सिखाएं। तो उस वक्त उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में, उनकी बहन के घर में खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हु उनकी बहन और बहनवी को तालीम सिखा रहे थे, क़ुरान पढ़कर सुना रहे थे। देखा आपने कितना ज़रूरी है नए इस्लाम में दाखिल होने वालों के लिए दीन सीखना। और उनके जो बहनवी थे, सईद बिन ज़ैद अशरा मुबशरा में से, वो 10 लोगों में से जिनको जन्नत की बशारत मिली, वो कुरान सुन रहे हैं उनकी बीवी के साथ, अचानक हज़रत उमर आ गए, कुरान छुपा दिया और वो ख़ुद भी जाकर कहीं छुप गए, खुबैब खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, पूछा मा हाज़िहिल मैमना, ये जो सरगोशी आ रही थी, कुछ पढ़ने की आवाज़ आ रही थी, वो क्या है? तो बहन ने कहा कि कुछ नहीं है। नहीं नहीं, मैंने कुछ सुना है। उसके बाद मारने लगे बहन को, बहन का चेहरा खून से तर हो गया। तब रहम आया अपनी बहन पर, बहन भी बहन थी, बोला कि उमर तुम भी ख़त्ताब के बेटे हो, मैं भी ख़त्ताब की बेटी हूँ, मैं मुसलमान हो चुकी हूँ, ये भी मुसलमान हो चुके हैं, तुमको जो करना है कर लो। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु थोड़ा नरम पड़े, बोला कि अच्छा वो क्या पढ़ रहे थे, लाओ देखते हैं। तो बहन ने कहा कि नहीं, तुम्हारे हाथों में नहीं दे सकते, तुम गंदे हो, ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, तो कुरान तो पाक लोग छूते हैं। फिर उनको नहा धोकर उनको कुरान दिया गया, तो कुरान उन्होंने पढ़कर सूरह ताहा की आयतें कहा, अरे ये कुरान बड़ा अच्छा है, इसमें तो बहुत अच्छी बातें हैं। और फिर बोला कि मुझे अल्लाह के नबी के पास ले चलो, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में थे, छुपे हुए 40 सहाबा के साथ बैठे दीन सीखते और सिखाते रहे। तो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान हो चुके थे। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरवाज़ा जो बंद था थोड़ी सी इसमें से देखा, हज़रत उमर आ रहे हैं, तलवार है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह के नबी, उमर आ रहे हैं, गले में नंगी तलवार। तो उस वक्त हज़रत हमज़ा ने कहा कि कोई बात नहीं है, अगर वो ईमान ला लेते हैं तो ठीक है, अच्छा इरादा है, अगर इरादा गलत है तो उसी तलवार से उनकी गर्दन हम अलग कर देंगे। हज़रत हमज़ा ने कहा रज़ी अल्लाह अन्हु। तो जब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके गिरेबान से उनको ऐसा पकड़ लिया,
پکڑ کر کہا کہ عمر کب تک ایسا رہو گے, ایمان لالو, کب تک ایسے ایمان سے دور بھاگو گے؟ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی, اسی لیے تو میں آیا ہوں, میں اسلام لانے کے لیے آیا ہوں. یہ جو دار ارقم تھا کعبۃ اللہ سے دور تھا, جیسے ہی حضرت عمر نے کلمہ پڑھا صحابہ نے زور سے نعرہ تکبیر کہا کہ کعبۃ اللہ کے آس پاس جو مشرکین تھے بیٹھے ہوئے کہانیاں خوشگپیاں کر رہے تھے, انہوں نے مسلمانوں کی تکبیر کی آواز سنی اور کہنے لگے ضرور کچھ ہوا ہے, ضرور کچھ ہوا ہے. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسلمان ہونا اسلام کے لیے فتح مندی کا باعث تھا. حضرت عمر کے مسلمان ہونے تک صحابہ کو ہمت نہیں تھی کہ کعبۃ اللہ کو آئیں, کھلے طور سے نماز پڑھیں, لیکن حضرت عمر کی اسلام لانے کے بعد وہ ہمت آ گئی. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ آپ میں کوئی حضرت عمر جیسا ہو جس پر اسلام فخر کر سکے, ارے یہ تو اسلام کا بیٹا ہے, اسلام کو اس سے شان و شوکت ملتی ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کان اسلام عمر فتحاً, فتح مندی. صحابہ کو ہمت آ گئی, طاقت آ گئی, حوصلہ آ گیا کہ عمر مسلمان ہو گئے. و ہجرتہ نصراً, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہجرت مسلمانوں کے لیے دین کے لیے سپورٹ کا باعث بنی. اور وکانت امارتہ رحمتاً, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو عمارت تھی, جو امیر المومنین تھے, وہ رحمت اور شفقت تھی, لوگوں پہ بڑے مہربان تھے. آپ آگے چل کر سنیں گے, راتوں کو نکل کر گھر گھر جا کر دیکھتے تھے کہ کوئی بیمار تو نہیں ہے, کوئی بھوکا پیاسا تو نہیں ہے, ہاں, راتوں کو جا کر گھر گھر خبر لیتے تھے. آج ہماری حالت ایسی ہے, بازو والے کی ہم کو فکر نہیں, بازو والا کھایا کہ پیا نہیں پیا, جب تک منہ سے نہیں بولے گا اسے ہم معلوم نہیں ہوتا ہے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے تھے. تو کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, کیا الفاظ ہیں, اللہم اعز الاسلام بأحب ہذین الرجلین الیک بأبی جہل او بعمر ابن الخطاب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی, یا اللہ یہ دو آدمیوں میں سے کسی آدمی سے اسلام کو غلبہ عطا فرما, اسلام کو طاقت عطا فرما, وہ دو آدمی کون ہیں, یا تو عمر سے یا تو ابو جہل سے. اللہ تعالیٰ نے ابو جہل کے بارے میں دعا قبول نہیں کی, حالانکہ ابو جہل کی جو بہن تھی سسٹر وہ حضرت عمر کی اماں تھی. سمجھ میں آیا کیا رشتہ ہے ابو جہل کا؟ ابو جہل کی بہن, ابو جہل کی بہن خود حضرت عمر کی کیا ہیں, اماں ہیں. انہوں نے دعا کی اللہ سے کہ ماموں کو ہدایت مل جائے, لیکن ماموں کو اللہ کے نبی کی دعا ان کے ماموں کے حق میں قبول نہیں ہوئی, لیکن بھانجے کے حق میں اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ سارے صحابہ مکے سے جو ہجرت کرتے تھے مدینہ, چپکے چپکے سے ہجرت کرتے تھے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ہجرت کیا, کیا کہا, کعبۃ اللہ میں گئے, جا کر کہا لوگو میں ہجرت کرنے والا ہوں, مکہ چھوڑ کر مدینہ جانے والا ہوں, جس کو یہ پیارا ہو, جس کو یہ عزیز ہو, جس کو یہ پسند ہو کہ اس کی ماں اسے گم کر دے, یعنی اس کی ماں کا بیٹا گم ہو جائے, مر جائے, جس کو یہ پسند ہو کہ اس کے بچے یتیم ہو جائیں, جس کو یہ پسند ہو کہ اس کی بیوی بیوہ ہو جائے, تو وہ میرے راستے میں رکاوٹ ڈال کے دیکھے, میں ہجرت کرنے والا ہوں, اگر کسی میں ہمت ہے تو میرا راستہ روک کے دیکھے. کوئی نہیں آیا, حضرت عمر سے کون آئے گا, جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ عمر وہ ہیں, جب اللہ کے عمر وہ ہیں جب وہ ایک راستے سے جاتے ہیں تو شیطان بھی اپنا راستہ بدل لیتا ہے. اللہ اکبر.
शैतान जिससे डर जाए, मक्के के शैतान क्यों आएंगे? कोई नहीं आया, कोई नहीं आया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के रास्ते में कोई नहीं आया। ये देखिए हज़रत उमर ने क्या कहा, हा अना अखरुज इलल हिजरा, देखो मैं हिजरत करने वाला हूँ, फमन अरादा लिकाई फलयुल्किनी फी बतनी हाज़ल वादी, जिसे मुझे रोकने की हिम्मत है वो आकर रोक ले, ऐलान के साथ निकले, लेकिन कोई नहीं आया। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जन्नती लोगों में से थे, अशरा मुबशरा में से थे। ये ख्वाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बैनमा अना नाइम, मैं सोया हुआ था, ये ख्वाब मैंने देखा, फ़ाइदा इमरातुन रायतुनी फिल जन्ना, मैं सोया हुआ था, ख्वाब में मैंने देखा कि मैं जन्नत में हूँ, एक बड़ा सा पैलेस मैंने देखा, उसके किनारे एक औरत वुजू बना रही है। मैंने फरिश्ते से पूछा कि ये पैलेस किसका है, ये कस्र, ये महल किसका है, तो उसने बताया कि ये उमर फारूक का है। जन्नत में जो पैलेस अपनी ज़िंदगी में देख ले वो उमर फारूक हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन वहाँ से हट गए। तो हज़रत उमर ने पूछा कि अल्लाह के नबी आप उस पैलेस में जाते देखते, तो अल्लाह के नबी से फरमाया कि वहाँ जो औरत वुजू कर रही थी, जो वहाँ एक औरत को मैंने देखा, यकीन है वो हूर होगी जो अल्लाह तुम्हें देंगे, तो तुम्हारी गीरत को मैंने याद किया, मैं वहाँ से हट गया। तो हज़रत उमर ने कहा, फबका उमर वक़ाल अलैका अगार या रसूल अल्लाह, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोने लगे, कहा कि अल्लाह के नबी क्या आप पर मैं गीरत करूँगा, क्या आपके मामले को लेकर मैं गीरत करूँगा। तो मालूम यह हुआ कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहे कि ये जन्नत है, जन्नत में महल है। कितना नॉलेज, कितना इल्म अल्लाह ताला ने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिया था। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में दूध पी रहे हैं, इतना दूध अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिया कि नाखूनों के बीच से वो दूध निकलने लगा। थुम्मा नावल्तुहु उमर, फिर मैंने वो दूध का जग उमर को दे दिया, उमर ने पिया। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्वाब की ताबीर आपने क्या समझी? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल इल्म, ये नॉलेज है जो अल्लाह ताला देगा। इतना इल्म हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को था, इतना इल्म हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को था। तो आप देखेंगे आज भी अगर अदालत जो है, कोर्ट जो सिस्टम है, अगर फ़ायदा उठाना चाहे तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो फ़ैसले हैं उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। शेख आर के रहमतुल्लाह ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो जजमेंट्स थे उस पर किताब लिखी, इतनी मोटी किताब लिखी, अख़दियतुल खुलफ़ा अर्राशिदीन। ऐसे ऐसे फ़ैसले उसमें हैं, अक़ल हैरान रह जाती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बारे में कहते हैं कि मैं चंद बकरियाँ चराया करता था, इस्लाम लाने से पहले क्या करता था, बकरियां चराया करता था। तो बकरियां चराने वालों ने 13 साल कौम की खिलाफत की इमारत की, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने। इंशाअल्लाह कभी मौका है तो हम पढ़ेंगे अक़दियतुल खुलफ़ा अर्राशिदीन, बड़ी ज़बरदस्त किताब है, उसमें जजमेंट्स हैं हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के। तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि दीन का क्या आलम था, आपने जान लिया कि जन्नती हैं, और इसी तरह आपने जान लिया कि आप को इल्म अल्लाह ताला ने दिया है। ये उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, उनके दीन के बारे में कहते हैं, या बनल खत्ताब, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फ़रमाया, वल्लज़ी नफ़्सी बियदि मा लक़ियक अश्शैतानु सालिकन फज्जन क़त्तु इल्ला सलक फज्जन ग़ैर फज्जिक,
उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु से अल्लाह के नबी सल फरमाया कि ऐ उमर, अगर शैतान तुम्हें किसी रास्ते को चलते हुए देखता है तो वो अपना रास्ता बदल लेता है, शैतान अपना रास्ता बदल लेता है। इतनी दीनदारी हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की थी। इसी तरह दीन में जो सबात कदमी थी, दीन में सबात कदमी ज़रूरी है। हम लोगों को ऐसे नहीं होना चाहिए चलो उधर की हवा हो जिधर की। हम लोग जाते जाते रास्ता बदल लेते हैं, चार दिन फजर की नमाज़ को आते हैं, 40 दिन फजर की नमाज़ छोड़ देते हैं, चार दिन पढ़ लिया ना, मैं जैसे रमज़ान में आए उसके बाद छोड़ दें। लेकिन ये नहीं, साबित कदमी का मतलब है कि उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु को देखिए, कहते हैं बैनमा अना नाइम रायतुन्नास अरदु अलैया व अलैहिम कुमस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मैं सो रहा था, मैंने देखा कि लोग खमीस पहने हुए हैं, बड़ी सी शर्ट या खमीस, किसी की खमीस यहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक, किसी की खमीस कमर तक, किसी की खमीस घुटनों तक, किसी की खमीस लंबी लटकती है, और लंबी लटकती खमीस पहनने वालों में से हज़रत उमर है। तो अल्लाह के उमर रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा कि अल्लाह के नबी इसका क्या ताबीर है ये ख्वाब की, तो कहा अद्दीन, इतना दीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिलेगा। तो इसीलिए उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो मर्तबा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ काना मिन बादी नबियन, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो कौन होता? उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होते। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि एक बात मैं हमेशा अपने दोस्तों से कहता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तसुब्बू असहाबी, मेरे सहाबा को गाली मत दो। अहलुस सुन्ना वल जमा कभी शिया राफिदा के देखा देखी हम भी क्या करते हैं, मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को कुछ बोल देते हैं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। अल्लाह के नबी सा फरमाया कि सहाबा को गाली मत दो, इसलिए कि सहाबा इकराम ने जो खर्च किया है, अगर तुम उहद के पहाड़ के बराबर भी खर्च करोगे तो सहाबा ने जो खर्च किया है उसका एक मुद, मतलब 2.5 किलो आधे किलो के बराबर भी तुम पा नहीं सकोगे। उहद का पहाड़ कितना बड़ा है, कितना लंबा है उहद का पहाड़? 7 किलोमीटर। कितना बड़ा है? 7 किलोमीटर। इतना लंबा भी अगर तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे तो सहाबा ने जो खर्च किया उसका आधे किलो का हिसाब भी, 1.5 किलो का हिसाब भी बराबर नहीं होगा। तो आदमी को सहाबा इकराम की कदर व मंजिलत को जानना चाहिए। इसी उहद के पहाड़ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं। अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु की हदीत है, उहद का पहाड़ शेक हो रहा है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चप्पल से पाँव से उसे ऐसे दबाया, एक मरतबा ऐसे किया, कहा उथबुत या उहद, उहद ज़रा थम जा, ज़रा खामोश हो जा, तेरे ऊपर एक नबी है, एक सिद्दीक है अबू बकर, और दो शहीद हैं। वो दो शहीद कौन हैं? उमर और उस्मान इब्न अफ्फान रज़ी अल्लाह अन्हु। उहद का पहाड़ अपनी जगह थम गया। ठीक है, कुछ बातें हैं उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरादा किया अल्लाह ने वैसे आयतें नाजिल कर दी। ऐसा होता था, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह से दुआ की कि मकाम इब्राहिम पर हम 2 रकात नमाज पढ़ लें, अल्लाह ने आयत नादिल कर दी वत्तखिदु मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, सूरतुल बकरा आयत नंबर 125 आयत नादिल हो गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ख्वाहिश थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियाँ हिजाब करें, घर में कोई दाखिल ना हो, अल्लाह के नबी का घर है, जो चाहे नहीं दाखिल हो। अल्लाह ताला की तरफ से आयत हिजाब नादिल होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के पास घरों में कोई आ नहीं जा सकता है, सिर्फ ऐसे लोग आ सकते हैं जिनको इजाज़त है या रिश्तेदार हैं या जिनसे पर्दे की ये बात नहीं।
تو اسی طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جب بدر کی جنگ ہوئی کافروں کے 70 آدمی قید کر کے آئے تو ان قیدیوں کا جو وار پرزنرز تھے ان کا کیا کیا جائے اس کے بارے میں صحابہ نے مشورہ کیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں نے ہم کو مجبور کیا ہم مکہ چھوڑ کر مدینہ آئیں اگر یہ ہم کو نہیں ستاتے تو ہم مکہ نہیں چھوڑتے ان کے بارے میں بہتر مشورہ ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے نبی یہ سب ہمارے رشتہ دار ہیں ان کو ہم کیسے قتل کریں گے ان سے ہم کوئی کام لیں گے فدیہ لیں گے کمپنسیشن لیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابو بکر کی رائے کی طرف ہو گئے تو اللہ کی طرف سے قرآن کی آیت نازل ہو گئی آپ لوگ قتل کر دیتے تو اچھا تھا تو کس کی تائید میں قرآن کی آیت نازل ہوئی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید میں تو اسی طرح بہت ساری باتیں ہیں جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ بہت ساری چیزوں کا انہوں نے یہاں ذکر کیا ہے تو سب سے پہلے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کو امیر المؤمنین کا ٹائٹل دیا گیا اس سے پہلے امیر المؤمنین کا ٹائٹل نہیں تھا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کو امیر المؤمنین کا ٹائٹل دیا گیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی یہ لقب نہیں تھا سب سے پہلے ہجری تاریخ جو شروع کی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کی وَأَوَّلُ مَنْ عَسَّ بِاللَّيْلِ فِي الْمَدِينَةِ مدینے میں راتوں کو گھر جانا لوگوں کی خیریت دریافت کرنا یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا اسی طرح درہ جانتے ہیں درہ کسے کہتے ہیں بیلٹ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بیلٹ ہوتا تھا اسے درہ عمر کہتے ہیں آج پھر اس کی ضرورت ہے وہ آج کے بڑے بڑے گن جو آٹومیٹک گن ہیں اس سے بھاری تھا وہ ایک صاحب گلی میں کھڑ کے ایک عورت سے باتیں کر رہے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یہ کون نینو بولا اللہ کے رسول ہماری بیوی ہے تو اندر جا کو بات کرو گلی میں آپ کھڑے کے بات کریں گے تو لوگ کیا سمجھیں گے تو حضرت عمر کا درہ اڑ گیا تو حضرت عمر کا درہ جو بیلٹ تھا ایسے اڑتا تھا تو ایک صاحب تھے نوجوان اور وہ سر چھکا کے بڑا متقی کے سر کا چلنے کو تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا بولے ادھر آؤ کیا جی ہوں بڈھا آدمی کے سر کا جاتے ہیں سر چھکا لگا اچھا ایسا اس کے ایک مار اسے کس کا نام کیا درہ اب سمجھ میں آیا درہ کیا ہے وہ درہ ہمیشہ ان کے پاس کیا رہتا تھا ہمیشہ وہ درہ رہتا تھا تو آج یہ درہ کی ضرورت ہے یہ قوم کو سیدھا کرنے کے لیے تو اس کے بغیر یہ قوم ہے لیکن مصلحت کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ تو شاید وہ درہ صرف امیر المؤمنین کے لیے تھا اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو ہدایت سے نوازے وہ کہتے ہیں وَأَوَّلُ مَنْ فَتَحَ الْفُتُوحِ وَمَسَرَ الْأَمْصَارِ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بہت سارے کنٹریز فتح ہوئے شام ہے عراق ہے ایران ہے بہت سارے کنٹری فتح ہوئے اور اسلام کا رقبہ پھیل گیا اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں وَأَوَّلُ مَنْ اتَّخَذَ الدُّرَّةَ وَأَدَّبَ بِهَا سب سے پہلے جو بیلٹ رکھا درہ کون عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لِدُرَّةِ عُمَرْ أَحْيَبُ مِنْ سِيُوفِكُمْ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو بیلٹ کا خوف لوگوں کی دلوں میں تلواروں سے زیادہ تھا تلوار سے لوگ اتنا نہیں ڈرتے تھے جتنا عمر کے اس سے بیلٹ سے ڈرتے تھے تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں وَهُوَ الَّذِي وَضَعَ الْقَنَادِيلَ فِي الْمَسَاجِدِ فِي رَمَضَانِ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے رمضان کے مہینے میں مسجدوں میں قندیل لگائے قندیل جانتے ہیں وہ رمضان میں ایک سمبل آتا تھا چراغ کا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رمضان کے مہینے میں خاص کر لائٹنگ جو
خندیل تھا وہ شروع کیا. تو کہتے ہیں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ عمر کی خبر کو روشن کر دے جیسے انہوں نے مسجدوں کو روشن کر دیا. وہ زمانے میں کرنٹ تو تھا نہیں, تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خندیل بنائے. اسی طرح کہتے ہیں ایک اہم بات, ایک بہت ضروری بات جس کے بارے میں مجھے کہنی ہے. قال ابن سعد اتخذ عمر دارا للدقیق. ابن سعد کہتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جگہ جگہ, آپ مکے سے مدینہ جائیں گے, مدینے سے بصرہ, کوفہ, عراق کہیں بھی جائیں گے تو جگہ جگہ بیچ میں فوڈ شیلٹرز بنائے. بھوکے لوگ ٹراویلرز رہتے ہیں, ان کے کھانے کے لیے وہ شیلٹرز میں کیا کیا رہتا تھا, آٹا و تمر, کھجور, الزبیب, کشمش. آج ہمارے گھر میں بھی نہیں رہتا, لیکن حضرت عمر نے کیا کیا اس زمانے میں, جگہ جگہ فوڈ شیلٹر بنائے. جانے والے جو ٹراویلرز ہوتے ہیں, جو گزرنے والے مسافر ہوتے ہیں, وہ بھوکے نہ رہیں. کیا نہ رہیں؟ بھوکے نہ رہیں. دیکھا آپ نے آج کیسی کیا ضرورت ہمارے پاس ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, مسجد کو گئے کہ نماز پڑھ لے گی ہوگا خلاص. ارے سبحان اللہ, تمہارے نمازوں سے غریبوں کا پیٹ بھرے گا؟ تم اپنے طور سے نمازی ہو گئے, تم نے نماز ختم کر دی, نماز کی ذمہ داری پوری ہو گئی, واجب ادا کر دیا, لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے کام ہیں. ہاں, کمیونٹی کے بارے میں سوچنا, غریبوں, فقراء, نہیں میں پڑھ لیا نماز, وہ بھی بیٹھ کر آرام سے نماز پڑھ لے, وہ نکل ہوگا خلاص الحمدللہ. تو یہ تو عبادت ہے, اس میں ہم نے بڑا کوئی تیر نہیں مارا ہے, ہم نے اپنی واجب چیز کو ادا کر دیا. لیکن اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ کمیونٹی کے بارے میں, اسلام, ہماری قوم کے بارے میں ہم سوچیں, ایسا نہ ہو کہ کہیں یہ مسجدیں بھی باقی نہ رہیں. آپ نے ابھی لیٹسٹ رپورٹ پڑھا آج یا کل کہ مسلمان SC ST بیک جو بھی ہیں ان سے بھی نیچے ہیں ایجوکیشن میں, سوائے ایک اسٹیٹ کے کیرلا کے. آل اور انڈیا آپ نے پڑھا ہوگا, کل پرسوں کی رپورٹ تھی کہ ایسی ہماری قوم کی حالت ہے. تو مسلمان کیا کریں گے, یہ جھوٹی شان جو شادیوں میں خرچ کرتے ہیں اس میں سے ذرہ پیسہ بچا کو بچے کی اسکول فیس بنے تو بہت بڑی بات ہو. ہاں, ہماری اولاد کو پین لینے کے لیے, کتابیں لینے کے لیے پیسے نہیں رہتے, لیکن جھوٹی شان میں, دعوتوں میں, رسموں میں ہزاروں لاکھوں روپے لٹانے کو تیار ہیں. تو یہاں یہ بتاتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وَوَضَعَ فِي مَا بَيْنَ مَكَّةَ وَالْمَدِينَةِ بِالطَّرِيقِ مَا يَصْلِحْ مَنْ يَنْقَطِعُ بِهِ. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ اور مدینہ کا جو بیچ کا راستہ تھا وہاں یہ فوڈ شیلٹرز بنائے تھے. وہاں کیا کیا ہوتا تھا, دال, کھجور, منقع, ایسی ساری چیزیں ہوتی تھیں لوگ فائدہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت آپ پڑھیں گے تو ایک زمانہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں, خلافت میں ایسا آیا جس کو رمادہ, یعنی ایسی گرانی آ گئی, ایسی خشک سالی آ گئی, کیا بولتے ہیں اسے, جو کھانا ملتا نہیں, پانی ملتا نہیں, کیا زمانہ وہ, ڈیزرٹ, ڈاؤٹ, کیا بولیں گے, ہاں ہاں کیا بولتے ہیں, ہاں. تو وہ زمانہ جب آ گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چور کا ہاتھ کاٹنے سے بھی منع کر دیا. سمجھ میں آپ, لوگ بولا کہ یہ زمانے میں اگر چور چوری کرے گا تو اپنا پیٹ بھرنے کے لیے چوری کرے گا تو سزا معاف کر دی. جب تک خوشحالی نہیں آ جاتی چور کا ہاتھ بھی کیا نہیں کرو, نہیں کاٹو. دیکھا آپ نے, یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے مسجد نبوی میں فرش بچھانے کا انتظام کیا اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے زمانے میں عراق اور بہت سارے ممالک فتح ہوئے, اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ان کے زمانے میں پیش آئیں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں
عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زہد، زہد کہتے ہیں تواضع، سمپل سٹی، کیسے تھی؟ تو کہتے ہیں کہ آپ خطبہ دیتے تھے، آپ کے کپڑوں میں 12 پیوند لگے ہوتے تھے، پیوند کیا بولیں گے انگلش میں، اسٹیچز، ہاں کتنے؟ تمہارے کپڑے پہ ہیں، میرے کپڑے پہ تو نہیں، ہمارے کپڑوں پہ، نہ میرے کپڑوں پہ ہیں نہ تمہارے کپڑوں پہ. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دنیا کی ایک حصے پر حکومت کرنے والے امیر المومنین، ان کے کپڑوں پر کتنے پیوند ہیں؟ 12 پیوند ہیں. جیسے لوگ کہتے ہیں بالکل سادگی، بالکل سادگی تھی. جیسے کہتے ہیں کہ کان یخطب وفی ازارہ 12 رقعۃ کف کفہ عن المال زاہدا فی، یعنی بیت المال کا جو مال تھا وہ لے، وہ یعنی اس میں سے زہد کا زندگی اختیار کرتے ہوئے سیدھی سادی زندگی انہوں نے اختیار کی. اور کہتے ہیں کہ بہت زیادہ آخرت کو یاد کر کے روتے تھے. اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب لوگوں کا گھر جا کر کام کرتے، راتوں میں اٹھ کر نماز پڑھتے، اور زیادہ عبادت آپ فجر کی نماز میں سورہ یوسف کی تلاوت کرتے، اور خاص کر جب اس آیت پر پہنچے آیہ نمبر 86 سورہ یوسف، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ زار و قطار رویا کرتے تھے، بہت رویا کرتے تھے. تو بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ ہیں، لیکن کچھ باتیں میں شہادت کے تعلق سے بتا دینا چاہتا ہوں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہجرت کے 23 سال، 23 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کے 23 سال، 23 ایئرس، تو جب حج کو گئے، حج سے واپس آئے، مدینہ سے باہر ہیں، ابھی مدینہ نہیں پہنچے ہیں، میدان ہے وہاں، مدینہ جب دکھ رہا ہے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ سے دعا کی. دعا میں دو باتیں ہیں، کیا کیا انہوں نے کہہ رہے ہیں، وَنَزَلَ بِالْأَبْطَحْ، ابطح ایک جگہ کا نام ہے، وہاں اترے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی ہیں، حفصہ آپ کی بیٹی بھی اللہ کے نبی کی ایک بیوی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں یا اللہ میری عمر ہو گئی، میں ایک لمبی عمر جی لیا، وضعفت قوتہ، میری طاقت کمزور ہو گئی، میری جو رعایا ہے، پبلک ہے، وہ پھیل گئی. وَسْأَلَ اللَّهَ أَن يَقْبِضَهُ، اور وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، اللہم انی اسألک شہادتا فی سبیلک، یا اللہ میں تیرے راستے میں شہادت کی موت چاہتا ہوں. شہادت کی موت کون دیتا ہے؟ اللہ، اللہ دیتا ہے. آپ سنیں گے تو تعجب کریں گے، سیف اللہ کس کا ٹائٹل ہے؟ کس کا؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا. خالد بن ولید اپنے بستر پر گھر میں ہیں، سکرات کی حالت میں، اللہ سے دعا کریں، یا اللہ میں نے 100 جنگوں کو لیڈ کیا. کتنی جنگیں؟ 100 وارز. میرے سر سے لے کر پیر کی انگلی تک کوئی ایسا جگہ نہیں ہے جہاں زخم نہ ہو. کسے؟ حضرت خالد بن ولید کو. میرے سر سے لے کر پیر تک کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں زخم نہ ہو، لیکن مجھے افسوس ہے کہ میں کہاں مر رہا ہوں، اپنے بستر پر مر رہا ہوں. مجھے موت کہاں نہیں آئی؟ جنگ کے میدان میں نہیں آئی، میں شہید نہیں ہوا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت کی دعا اللہ تعالیٰ سے کر رہے ہیں، اللہم انی اسألک شہادتا فی سبیلک، یا اللہ میں شہادت کی موت تیرے راستے میں چاہتا ہوں، لیکن وموتا فی بلد رسولک، لیکن میں چاہتا ہوں کہ مجھے موت تیرے نبی کے شہر میں آئے. وہ کون سا شہر ہے؟ مدینہ النبی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مدینہ میں مرے گا میں اس کی سفارش کروں گا، کل قیامت کے دن میں کیا کروں گا؟ اس کی سفارش کروں گا. تو بہت سارے لوگ ہیں
जो मरने के लिए वहाँ चले जाते हैं, लेकिन बिदती हैं, बिदती हैं। अगर वो सुन्नी बन जाए, सुन्नत पर अमल करें तो बहुत अच्छा है। कुछ लोग तो हैं वो वहीं बैठे रहते हैं बुला के मौत आ जाए, मौत अल्लाह के हाथ में है, अच्छी बात है, लेकिन अकीदा मजबूत होना चाहिए, अकीदा अच्छा होना चाहिए। तो उन्होंने ये दुआ की, फस्तजाब अल्लाह लहु हादा दुआ, अल्लाह ताला ने उमर फारूक की दुआ को कबूल कर लिया। वजमा लहु बैन हादैन अल-अमरैन, दोनों चीज़ों को अल्लाह ने जमा कर दिया, एक शहादत की मौत और नबी की शहर में मौत, नबी के शहर में मौत। तो कहते हैं वफ़ी सबीहतिल अरबिया मिन ज़िलहिज्जा, तो मंगल की सुबह का वक्त था, फजर की नमाज का वक्त, ज़िलहिज्जा, ज़िलहिज्जा के महीने की तकरीबन 28वीं तारीख ऐसी कुछ थी ज़िलहिज्जा के महीने की। उमर फारूक रदी अल्लाहु अन मेंबर में खड़े होकर इमामत कर रहे थे, और वो ज़माना लाइटिंग का ज़माना तो नहीं था, अंधेरा था। तो उस वक्त अबू लुलु फ़ैरोज़ अल मजूसी, इसने आपको चाकू से मारा। ये अबू लुलु फ़ैरोज़ अल मजूसी कौन था? मजूसी तो मालूम है आप, जो लोग आग की पूजा करते हैं, अग्नि देवता की पूजा करते हैं। इससे हज़रत उमर को क्या दुश्मनी थी? ये मुग़ैरा बिन शोबा, मुग़ैरा बिन शोबा का नौकर था रदी अल्लाहु अन्हु, और वो ज़माने में मुकातबत होती थी, जो लोग नौकर थे उसे छोड़ देते थे, भाई दिन भर तू कुछ भी काम कर, शाम में इतने पैसे मुझे दे दे। तो वो बहुत अच्छा कारीगर था। तो मुग़ैरा बिन शोबा रदी अल्लाहु ताला अन्हु ने शिकायत की कि अबू लुलु मेरा जो नौकर है पूरे पैसे नहीं देता है। तो हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु ने उसे समझाया, बोला कि देखो तुम्हारे ओनर हैं, तुम्हारे जो सैयद हैं उनको तुम पैसे दे दो। तो उसे अच्छा नहीं लगा, उसके दिल में नफरत बैठ गई। ये सिर्फ एक रीज़न नहीं था, बहुत सारे रीज़न्स थे। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाहु ताला अन्हु ने यहूदियों को मदीने से निकाला था, नजरान कि जो भी लोग थे उनको दूसरी तरफ निकाला था, यानी बहुत बड़ी प्लानिंग थी कि हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए। बहुत सारे कारण में से एक कारण था। हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु इतने भी थे कि अबू मूसा अशअरी रदी अल्लाहु ताला अन्हु के पास एक सेक्रेटरी था, वो खिलाफत की जो रिपोर्ट आती थी बड़ा अच्छा रेटिंग में लिखता था। तो हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु ने वो रिपोर्ट देखा, सारी चीज़ें देखी, देखने के बाद कहा अच्छा इतना अच्छा लिखता है तुम्हारा सेक्रेटरी, उसे बुलाओ। तो हज़रत अबू मूसा अशअरी रदी अल्लाहु ताला फरमाया कि नहीं, उन्होंने आ सकते नहीं, मस्जिद में नहीं आ सकते। बोला क्यों नहीं आ सकता? बोला कि उन्होंने मुसलमान नहीं है। हज़रत उमर गुस्सा हुए, बोला कि क्यों तुमने सेक्रेटरी के ओहदे पर एक ऐसे शख्स को रखा? नहीं नहीं उन्हें अच्छा लिखता, उसके पास अच्छा टैलेंट है। हज़रत उमर ने कहा चलो समझ लो उन्हें मर गया, तुम्हें क्या करेंगे। हज़रत उमर रदी, तो ये सारे चीज़ें असबाब थे जिसकी वजह से हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु को क्या कर दिया गया, शहीद कर दिया गया। तो हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला अन्हु को ये मारने वाला ये अबू लुलु फ़ैरोज़ अल मजूसी था। उसने हज़रत उमर से बात करने के बाद एक चाकू बनाई, वो चाकू दो सरों वाली थी, बीच में पकड़े इधर भी सर उधर भी सर, उसे जहर में भिगा के रखा, और फजर के वक्त फ़ज़रबहु थलाथ दरबात वकील सित्त दरबात, सिक्स टाइम उसने नाफ के नीचे वो चाकू क्या किया, मारा। इहदाहुन्न तहत सुर्रतह, उसमें से एक मार नाफ के नीचे लगा, तो हज़रत उमर रदी अल्लाहु ताला नीचे गिर गए, और फिर वापसी में वो जो सफ थी दोनों तरफ मारते गया, तो 13 आदमियों को उसने मारा, उसमें से 6 आदमी का इंतकाल हो गया। और वहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे अब्दुल्लाह बिन औफ रदी अल्लाहु अन्हु, उन्होंने क्या किया, अपना जो चादर था चादर उसके सर पर डाला, जैसे उसे अंदाज़ा हुआ कि मैं सपड़ गया, उसने अपने पेट में भी चाकू क्या कर दिया, मार लिया, फंतहरा नफ्सा। तो ये हज़रत उमर फारूक,
अच्छा ठीक है, आप थोड़ा अकल से सोच के देखें कि अमीर उलमोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु आपके इतने सारे ज़ख्म लगे हैं और वैसे हालत में उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या करेंगे। जैसे यहाँ मैंने लिखा था उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब आपको इतने सारे मार लगे हैं तो क्या हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रोल होगा कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु छः मार हैं, हंगामा मच गया, चीख पुकार, लेकिन इस हालत में भी उमर फारूक का जो तरीक़ेकार है उसे नोट करें कि जो नमाज हो रही है वो डिस्टर्ब ना हो, हाँ डिस्टर्ब ना हो। अल्लाह हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ पकड़ा, इमामत के लिए आगे बढ़ा दिया। ज़रूर मुझे मार लगे हैं, हंथड़ियाँ बाहर आ गई हैं, लेकिन नमाज जो चल रही है वो क्या ना हो। यही पॉइंट आपको मैं नोट करवाना चाह रहा था। आज मैं जीता हूँ, आप जीते हैं, मेरी बीवी बच्चों के लिए, आप अपने बीवी बच्चों के लिए, माँ बाप के लिए। इस्लाम यतीम है, इस्लाम के बारे में कौन सोचे, हाँ इन बिलकते यतीम बच्चों के बारे में कौन सोचे, बेवा और औरतों के बारे में कौन सोचे, भूखे प्यासे मुसलमान अनपढ़ उनके बारे में कौन सोचे। यही असल चीज़ है, यही इस्लाम की रूह है। आप इसके बारे में गौर करें, हज़रत उमर फारूक को देखें, उतनी ज़ख्मी हालत है लेकिन नमाज को डिस्टर्ब होने नहीं दिया। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुख्तसर सी नमाज पढ़ाई, सूरत कौथर सूरत नस्र, ये दो सूरतें पढ़ाकर नमाज उन्होंने ख़त्म कर दी। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, देखिए हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर बेहोशी छा गई, घर ले गए, खून बह रहा है, बेहोश हो गए, और अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दूसरे सहाबी आए, बोला उमर नमाज आपने पढ़ी, हाँ अंतड़ियाँ बाहर आ गई, वो नमाज की तरफ बोल रहे हैं। हज़रत उमर ने कहा ला हज़्ज़ फ़िल इस्लाम लिमन तरकहा, हाँ नमाज वक्त पर होना चाहिए, जो नमाज ना पढ़े उसका कोई इस्लाम में हिस्सा नहीं है। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला उसके बाद लोगों को नसीहत करते हैं, बुलाते हैं, 80 पर 6,000 दिरहम उन पर कर्ज है। किस पर? हज़रत उमर फारूक पर। यह कर्ज पूरा कैसे हुआ? उन्होंने अपने लिए, उनके कपड़े पे तो पैवंद थे, लोग आते थे मांगते थे दे देते थे किसी से। इसी तरह आपने देखें शेख अब्दुल्ला बिन बास रहिमहुल्लाह, उन पर भी कई रुपये रियाल कर्ज था। ये रियाल क्या उन्होंने अपने लिए लिए थे? लोगों के लिए देते गए। लोग उलमा के पास आते हैं, बहुत सारे दुखड़े सुनाते हैं, आलिम बेचारा कहाँ से देगा, कहीं से मांग लेता है, किसी को बोलता है भाई ज़रा इनको कुछ कर दीजिए, यही आलिमों का काम है। अगर आलिम के पास इतनी सारी दौलत होती तो खुद दे देता, आलिमों के पास तो नहीं होता है। तो कहते हैं 80 पर 6,000 दिरहम हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नसीहत की कि देखो अपने बेटे को बुलाकर कहा कि ये कर्ज़ अदा करो। कर्ज़ अदा करने के लिए क्या करोगे? मेरे कबीले आदि से मंगो, कबीले आदि के लोगों से कहो कि मेरा सपोर्ट करे, अगर वो बस ना आए तो कबीले कुरैश से लो, इसके अलावा किसी से मत मांगो। क्या बोला? इसके अलावा किसी से मत मांगो। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नसीहत कर रहे हैं। और इसी तरह एक नौजवान आया, नौजवान आकर कहा कि अमीर मुमिनीन आप कितने खुश नसीब हैं, शहादत की मौत आपको मिली है, नबी के शहर में आप शहीद हो रहे हैं। तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुना, अल्लाह का शुक्र अदा किया और कहा कि ऐ नौजवान, मैं तो अपने आप को ये समझता हूँ कि अगर अल्लाह ऐलान करे कि सारे लोग जन्नत में जाएंगे सिवाय एक आदमी के, तो मैं समझूंगा कि वो एक आदमी मैं हूँ। समझा आपने? हाँ समझे नहीं, एक आदमी मैं हूँ। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नसीहत सुना, वो जाने लगा। हज़रत उमर फारूक ने देखा कि उसका कपड़ा नीचे लटक रहा है, टखने से नीचे लटक रहा है। हज़रत उमर ने उसे बुलाया, हालत कौन सी है? दूध नबी से पिलाया जा रहा है
तो पेट के हंतड़ियों से बाहर निकल रहा है। हजरत उमर उस नौजवान को देख रहे हैं कि उसका कपड़ा टखनों से नीचे है, उसे बुलाकर नसीहत कर रहे हैं, नौजवान अल्लाह तेरा चेहरा नहीं देखेगा, कपड़ा ऊंचा कर ले। आज हमारा क्या रोल है, जाने दो ना भाई, कहाँ का सर दर्द हमें लेंगे, क्या करता कर ले को जाने दो ना। आई सच बोलते हैं लोग, मंजे कही को भाई मैं अच्छा हूं कि बस कब तक अच्छा रंगा तू, तेरा बाजू वाला अच्छा नहीं है तू कब तक अच्छा रंगा। सारे लोगों की ये हालत है, हमें खुश हैं क्या, मियाँ मिट्ठू बनना बोलते इसे, क्या बोलते हैं, तुम्हें मंजे हाजी बोलते रहो मैं तुम्हें हाजी बोलते रहता हूँ, तुम्हें मंजे तारीफ करते रहो मैं तुम्हें तारीफ करते रहता हूँ, कौम जाए भाड़ में हमको उससे कोई सरोकार नहीं, ये इस्लाम नहीं। अद्दीन व नसीहा, दीन क्या है, खैर खाही का नाम। कुन्ना लिमन, किसके लिए, लिल्लाहि व लिरसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल के लिए, मोमिनों के लिए, आपस में एक दूसरे के लिए खैर खाही का नाम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस हालत में उस नौजवान को नसीहत की, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में वो कहते हैं कि अब आपने बेटे को बुलाया, अब्दुल्ला बिन उमर को, कहा कि अब्दुल्ला देखो ऐसा करो कि हम लोग हमेशा साथ में रहते थे, मैं और अल्लाह के रसूल और अबू बकर। अल्लाह के रसूल कहते थे आना अबू बकर और उमर, मैं और अबू बकर उमर वहाँ गए यहाँ गए। तो आज भी आप देखेंगे कि मस्जिद नबी में आप जाएंगे तो बाब उमर, उमर के नाम से एक दरवाज़ा है, नहीं उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से एक दरवाज़ा है, बाबुल निसा एक दरवाज़ा है, बाब जिब्रील एक दरवाज़ा है, बाबुल बकी, बाबुल सलाम, बाबुल रहमा, ये सब मस्जिद नबी के दरवाजे हैं, बाबुल मजीदी, अलग अलग तरफ खुलते हैं। तो अपने बेटे को बुलाकर कहा कि उमर ऐसा, अब्दुल्ला ऐसा करो अम्मी के पास जाओ। अम्मी कौन, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सारे मोमिनों की माँ हैं, और जाकर कहो कि मैं, यानी उमर, वहाँ जाके नहीं बोलना अमीरुल मोमिनीन, अब मैं अमीरुल मोमिनीन नहीं हूँ, अमीरुल मोमिनीन नहीं बोलना, जाके बोलो कि उमर इस बात की गुजारिश कर रहे हैं कि अल्लाह के नबी के बाजू में कब्र की जर्री जगह दे दें। तो अब्दुल्ला बिन उमर उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाते हैं, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रो रही हैं, उम्मुल मोमिनीन हफ्सा रो रही हैं, रोने का अजीब समा है, यानी बड़ी अजीब चीज़ हो चुकी थी, उमर जैसे उमर जिनसे दुश्मन कांपते थे, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हो चुकी थी। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते थे आज़न अल्लाहु बिल इस्लाम, ऐ लोगो अल्लाह ने इस्लाम से हमको इज्जत दी, तुम लोग दूसरी चीज़ों में इज्जत तलाश करते हो। तो वहाँ जाकर बोले कि अम्मी उमर की ये ख्वाहिश है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाजू उनकी तदफीन हो। जानते हो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने क्या कहा, मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं वहाँ दफन हूँ, लेकिन उमर की ये ख्वाहिश है तो मैं ये जगह उनको दे देती हूँ। तो वो न्यूज़ ले खबर लेकर वापस आए तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो लेटे थे उठकर बैठने की कोशिश की, ये जानने की कोशिश की मैं क्या जवाब मिला है, क्या जवाब उम्मुल मोमिनीन ने दिया है। तो कहते हैं कि एक तो वहाँ वो सारी खबरें हज़रत आयशा के कमरे में थी रज़ी अल्लाह अन्हा, तो एक तो उनके अब्बा थे अबू बकर, एक तो उनके हस्बैंड अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और फिर तीसरे कौन आए, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा। उनके आने के बाद उन्होंने खबरों से पर्दा कर दिया, बोला कि अब उनके लिए क्या है वहाँ से, ये कौम की वो माएँ हैं जो जिनके पर्दे का आलम था। तो मालूम यह होता है कि उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इजाज़त दे दी कि वहाँ वो दफन हो, कौन, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो ये उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुख्तसर सीरत है, इसीलिए हज़रत उमर कहते हैं जब उनको वो खंजर की मार लगी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंधेरे में बस इतना कहा कि मुझे कुत्ते ने काट लिया है, और उसके बाद पूछा
कि मेरा जो किलर है, कत्ल करने वाला है, कौन है? लोगों ने बताया कि अबू लूलू फैरोज़ अल मजूसी, लोग फैरोज़ नाम भी रखते, नहीं क्या मोहब्बत रंगी दे, फैरोज़ नाम रखते, नहीं मालूम नहीं, देखा आपने, आइडिया नहीं। कल एक साहब बोल रहे थे कि हम लोग नाम रखते हैं जैन अल मलिक, एक साहब ने मुझे पूछा था जैन अल मलिक, तो जैन अल मलिक नाम अच्छा है, जैन के माने अच्छा, गुड। ये कौन मालूम ही नहीं, फलस्तीन का वो सिंगर है जो ब्रिटेन में जाके मुर्तद हो गया, नाम अच्छा है, लोग नाम रखते हैं उसकी मोहब्बत में नाम रखते हैं। तो ये नाम जो रखते हैं पता नहीं चलता कि किसका नाम रख रहे हैं, उलमा से पूछ लेना चाहिए कि हम किसका नाम रखना चाहते हैं। दूसरी सारी चीज़ें पढ़ेंगे, निखा मौलवी से पढ़ाएंगे, लेकिन बच्चे का नाम अपनी मर्जी से रखें, नहीं हमें गूगल में देख डाले, हमें गूगल में देख डाले। तो मैं आप सारे जितने मेरे सामने बैठे हैं सबको मैं मशवरा देता हूँ, आप भी बच्चे के बाप बनेंगे, आप अगर अपने बच्चों का नाम रखते हैं पहले अरबी में चेक करें, अरबी में उस नाम को लिखकर सर्च करें, उसके बाद इंग्लिश में जाएं। हम लोग क्या करते हैं, इंग्लिश में टाइप करते हैं और उन्हें है चल्लामा, उन्हें उल्टा सीधा ट्रांसलेशन देता, अब उसके बाद हमारा सर खाते, हमें चक्कर डाले, ऐसा आया करते, ऐसा आया तो जाकर तुम मैच कर लो, मजे की खाता, या तो मैं जो बोला वो सुनो। तो हमेशा याद रखें, मैं आपको नसीहत करना, वरना याद रखिए अगर बच्चे का कोई गलत नाम आपने रख दिया, कल हशर में बच्चे आपको पकड़ लेंगे, उसी नाम से बच्चा कल हशर में पुकारा जाएगा। तो ये नाम है फैरोज़ जो लोग रखते हैं, अबू लूलू फैरोज़ अल मजूसी। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि किसी मुसलमान के हाथों में कत्ल नहीं हुआ। ये उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुख्तसर ज़िंदगी की कुछ बातें थीं जो मैंने आपके सामने रखी हैं, और आपकी शहादत के बाद से फितने शुरू हो गए और फितने चल रहे हैं, तरह तरह के फितने। इसीलिए हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दरवाज़ा कहा गया था जो फितने रुके हुए थे। उसके बाद आपने देखा कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद शहादत के वक्त शहीद हो रहे हैं, तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 6 लोगों की एक कमेटी बनाई, मेरे बाद कौन खलीफा बनेगा, ऐसे छोड़ के जा नहीं सकते थे, 6 आदमियों की एक कमेटी बनाई। उसमें कौन कौन थे, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन, उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह अन, ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन, तलहा बिन उबैदुल्लाह, सअद बिन अबी वक्कास, अब्दुर्रहमान बिन औफ। कहा कि इनमें से आप जिसको चाहे बना लें। किसको लोगों ने बनाया, उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह तआला। और फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़माने खिलाफत में फितने शुरू हो गए, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद किया गया, जंगे जमल, जंगे सिफ़ीन, उसके बाद कई जंगे, मदीने की हुरमत को पामाल किया गया, फिर यजीद, और फिर हज्जाज बिन यूसुफ का ज़माना आया और कई लोग कत्ल किए गए, पकड़े गए, क़ैद किए गए, तो ये फितने शुरू हुए। तो आखिर में सारी बात का खुलासा ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत जब हम पढ़ते हैं तो एक चीज़ जो हमको नुमाया नज़र आती है वो है इस्लाम से हमदर्दी आदमी को होनी चाहिए, मुसलमानों की फ़िक्र आपको होनी चाहिए, इसी फ़िक्र को लेकर हम जीते हैं। वरना इबादतें, रियाजतें, वाजिबात तो ये तो अदा करनी है, 5 वक्त नमाज पढ़ना ही है, रमज़ान के रोज़े रखना ही है, पैसे दिए तो हज करना ही है, ये तो अपनी जगह है, लेकिन जो कौम के लिए जीता है, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, एक दाई बनकर, एक सोशल वर्कर बनकर प्यासों को पिलाता है, भूखों को खिलाता है, मरीज़ों की दवा करता है, ये वैसा शख्स है जिसके बारे में खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पहली वही के बाद तसल्ली देते हुए कहा कि अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा, तहमिलुल कल व तकसिबुल मादूम, आप इतने सारे अच्छे अच्छे काम करते हैं। तो मैं अपनी बात ख़त्म करते हुए सारे लोगों से कहूँगा कि जब भी ऐसा कोई मौका आए कौम के लिए हम कुछ कर सकें तो हमें सपोर्ट कीजिए, हमारा साथ दीजिए, ताकि हम सब जैसे यहाँ जमा हैं अल्लाह के उस जन्नतुल फिरदौस में भी हम सब ऐसे ही जमा हों। अल्लाह ताला मुझे और आपको उसकी तौफीक दे, आमीन।
ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.